अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू विद अनदर व्लॉग। तो कैसे आप सब ठीक ठाक खैर खैरियत? तो बस अभी हम घर से निकले, नाश्ता वगैरह किया और अपनी शपाटर बाइक पर हम बैठ गए। तो अभी यहाँ से हमारा एक छोटा सा काम है सदर में, वो करेंगे, फिर वहाँ से चलेंगे फैक्ट्री की तरफ। और आज जो है 2-3 काम भी है बड़े ज़रूरी, तो आज वो काम भी आपको हम दिखाएंगे अपने साथ के किधर जा रहे हैं, कौन से काम वगैरह। अक्सर हम आपको बताते हैं कि काम है, फिर हम वो काम कर लेते, फिर आपको बताते हैं बाद में कि यार हमने वो काम कर लिया। लेकिन आज आपको दिखाएंगे कि किस तरह हमारी रूटीन होती है, मतलब फैक्ट्री में, मतलब क्या स्टेप वाइज कौन से हमें काम करने होते हैं और हर चीज़। तो उसके अलावा एक दोस्त है, उसने भी कॉल की थी। उसने बताया था कि हमारी यूनिवर्सिटी में कोई कार शो है, तो देखते हैं अगर टाइम मिला हमें अपने क्या कहते हैं काम से जल्दी फ्री हो गए तो फिर वो कार शो देखने चलते हैं, वो भी साथ में आपको दिखाएंगे। तो इंशाल्लाह देखते हैं सारी रूटीन जो आज की वो सारी आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे। तो वो हमारे जो सामने घर के चाचे हैं वो खड़े हुए बाहर रोड पे पानी फेंक रहे हैं, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, फिर शिद्दत पकड़ ली है गर्मी ने। 2 दिन तो मौसम बहुत प्यारा था। और चलो फाद भाई भी आ गए, तो अभी बाइक पे हम मारते हैं किक। ये हमने किया चाबी ऑन और किक मारते हैं और साथ में निकलते हैं। तो एक बार फिर जैसा मैंने आपको कहा था कि हम H9 जाएंगे, इक्रा यूनिवर्सिटी में कार मेला है। हमारे दोस्त ने हमें इनवाइट भी किया था, तो उसके अभी कॉल आई है, कहना तुम्हारा इंतजार कर, लेकिन तुम आ नहीं रहे। लेकिन हम गलती से किसी गांव पहुंच गए, ये देखो बिल्कुल एक तो अभी हम पहुंच गए। तो इंशाल्लाह बस जो हमारा काम तो वो फिर मैंने आज आपको नहीं बताया कि क्या कौन कौन से मैंने काम किए, लेकिन चलो इंशाल्लाह अगली बार आपको दिखाएंगे। लेकिन अभी जो है हम इस्लामाबाद में है, ऐसे मैंने मजाक में बताया कि गाँव हम आ गए। तो अभी यहाँ से हम सीधा जाएंगे H9 इकरा यूनिवर्सिटी। जो हमारा दोस्त है अरशद, वो हमारा इंतजार कर रहा है, तो फिर आपको इंशाल्लाह दिखाते हैं, साथ में रास्ता भी दिखाते हैं किस रास्ते से हम जा रहे हैं। यकीन माने बहुत मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। आप आदमी कार आप पसंद करोगे, आपको बेहतरीन कार वगैरह दिखाएंगे। और जो हमारा अपना शपाटर बाइक है वो इधर ही खड़ा हुआ है, तो इसी के साथ इंशाल्लाह फिर मिलते हैं। और आप लोग का प्यार चाहिए, कार मेला है, चलो कार मेला, इंतहाई जबरदस्त गाड़ियाँ वगैरह। तो चलो चलते हैं। ये देखो ये गाड़ी उधर ही जाएगी, ये जीप है ना, तो ये भी उधर जाएगी। तो इंशाल्लाह ये गाड़ी भी हम आपको उधर दिखाएंगे। तो ये अभी हम पहुंच गए, यूनिवर्सिटी के बाद पहुंच गए। ये आप देख सकते हो एकदम गाड़ियों की बौछार खड़ी हुई है, बहुत ज़्यादा शोर है, लेकिन आवाज़ में ज़रा फ़र्क आ गया। ये हमारे अरशद भाई है जिसने हमें इनवाइट किया था। अरशद भाई क्या हुआ, क्यों अंदर जाने नहीं दे रहे? अरशद साहब के साथ जाने आए, उन्होंने क्या करनी अंदर आना, बोलो क्या हुआ? लड़ाई हुई है अभी गेट पे। अच्छा, तो इस वजह से अभी फिलहाल बंद कर दिया है, बहुत जल्दी खुलेगा अभी। अच्छा, अंदर जाएंगे। तो कौन कौन अंदर है? सुनील मंच भी आया हुआ है? हाँ, सुनील मंच का भाई आया हुआ है, और सुनील मंच भी अंदर ही है। अच्छा, अंदर ही तो 96 लेके मान लो। ठीक है, तो वो भी आया हुआ है। इंशाल्लाह अभी देखते हैं अभी जैसे जगह मिलती है और अंदर जो है ये शोर और आवाज़ जरा कम होती है, तो इंशाल्लाह हम चलते हैं अंदर। और अंदर आपको सारी गाड़ियाँ हम दिखाएंगे। देख लो बंदे पे बंदा चढ़ा हुआ है, इंज बंदा है। हमारे एक प्यारा भाई है वैज भाई, शायद वो भी आज है, उसको भी इन्विटेशन इंशाल्लाह चल देखते हैं अंदर जाके गाड़ियों की तरफ से कौन कौन सी गाड़ियाँ आई, आपको सारी गाड़ियाँ बताएंगे डिटेल के साथ। तो हमें अंदर की तरफ एंट्री मिल गया है, तो अभी हम इधर आ गए। ये देख सकते हैं एक बहुत ही प्यारी फॉक्सी खड़ी हुई है, ये अरशद साहब के अबू ने इसे गिफ्ट दी थी। साथ में ये देखें ये जीप वगैरह खड़ी है और बहुत ज़्यादा शोर है, आप ये देख सकते हैं। बहुत ही प्यारी प्यारी गाड़ियाँ इधर आई हुई है, ये देखें आवाज़ है, बिल्कुल आवाज़ सुनाई नहीं दे रही हमें। लेकिन अभी चलते हैं आपको और गाड़ी दिखाती डिटेल के साथ, ठीक है। यहाँ पर जितनी भी ज़्यादा गाड़ियाँ हैं सारी होंडा गाड़ियाँ हैं जो डाउन मॉडल है, और उसे तैयार किया गया बहुत अच्छे लाइरिम के साथ। और अभी देख सकते हैं ये सारी गाड़ियाँ आई हुई है और वहाँ पर अभी पूरी आवाम पड़ी हुई है। तो ये देख सकते हैं बहुत ही मज़े मज़े की गाड़ियाँ हैं, और हर दूसरी गाड़ी जो है वो होंडा है। तो ये आवाम देख सकते हो, ये छतों पे भी चढ़ी हुई है, ये भी गाड़ियाँ खड़ी है, आवाज़ सुनाई दे रही होगी आपको।
over the edge. Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. इसी के साथ हम बाहर निकलना है। यकीन माने बहुत ज़्यादा शोर था, आवाज़ भी बहुत ज़्यादा कम आ रही थी, लेकिन यकीन बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आया। अच्छी लिफ्टिंग भी हुई है, आप सब ने देखा, बहुत मज़ा आया होगा। लेकिन एंड में ये हुआ कि मलक की और सती की लड़ पड़े आपस में, तो रंग में भंग उड़ा दिया। तो यूनिवर्सिटी वाले ने सबको बाहर निकाल दिया कि भाई ये कौन से आपने निज़ाम खोले कि यकीन माने बस लड़ते रहते हो। तो बहुत अच्छी गाड़ियाँ भी आई हुई थी, ज़्यादातर होंडा गाड़ियाँ थी और हवा बाइक वगैरह भी आए थे। लेकिन जब मलक जी और सती जी लड़ पड़े ना आपस में, तो यकीन मान रंग में ऐसा बंग डाला ना, तो फिर यूनिवर्सिटी वाले ने सब के बंग बाहर निकाल दिए हैं। तो बस अभी हम वहाँ से फ्री हुए हैं। अभी भी काफ़ी शोर होगा, लेकिन कोशिश होगी कि आवाज़ आपको सही तरह मिल सके। ये देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा रश है। और अभी हम घर की तरफ पहुँचेंगे। हमारे साथ जो है अरशद भाई और फाद भाई भी जो इधर से, ये देख सकते हो। अरशद जी, आप होटल कितने ड्रिफ्टें मारी है? ड्रिफ्टें कितनी मारी है? बहुत जी बहुत। आपको तो मुंह भी यहाँ से काला हो गया, ज्यादा ड्रिफ्ट पड़ी है। तो ये फाद भाई भी बिल्कुल थक गए हैं। और इसी के साथ बस अभी निकलते हैं हम घर की तरफ। बहुत ज़्यादा थक गया हूँ, सुबह से इतने सारे काम थे वो कर, तो गर्मी भी थी, यहाँ पर भी आए, यहाँ पर भी काफ़ी शोर था, काफ़ी थक गया हूँ। तो यहाँ से सीधा चलता हूँ घर और खाना शाना खाता हूँ, लगी है बहुत ज़्यादा भूख। और इधर ही ब्लॉग को एंड करता हूँ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट लाजमी करें, ताकि हमें पता चल सके कहाँ कहाँ से हमें लोग देख रहे हैं, कहाँ कहाँ से हमें प्यार मिल रहा है। तो इसी के साथ हमें इजाज़त दो। इंशाल्लाह कल एक नए व्लॉग के साथ आपके साथ हाजिर होंगे इंशाल्लाह। लेकिन उम्मीद है कि आप हमें सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें, ताकि हम इससे भी अच्छी अच्छी जगह पर जाएं, आपके लिए वीडियोस बनाएं। डेली ब्लॉग में एक नया ट्विस्ट है और आपके बस प्यार की ज़रूरत है, हमें यकीन माने। तो इसी के साथ इजाज़त दो, इंशाल्लाह कल मिलेंगे।